ज्येष्ठ अभिनेते मिथुन चक्रवर्ती यांना दादासाहेब फाळके पुरस्कार प्रदान करण्यात आलेला आहे पुरस्कार स्वीकारताना मात्र मिथुन चक्रवर्ती या ठिकाणी भावूक झालेले पाहायला मिळाले मिथुन चक्रवर्ती दादा साहब फाड़के पुरस्कार हा, प्रदान कर प्रदान करता नवी दिल्ली इस वर्ष दादा साहब फाड़के पुरस्कार का सम्मान प्राप्त कर रहे हैं हम सबके चहेते ख्यातिलब्ध एवं प्रतिष्ठित अभिनेता पद्म से सम्मानित श्री मिथुन चक्रवर्ती जी हिंदी सिनेमा में आपके अतुल्य योगदान के प्रति सम्मान है दादा साहेब फाल के लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार The dream of the common man rising above ordinary to reach unfathomable heights of stardom. Mithun Chakravarti, ladies and वन। आम आदमी के सामाने से ऊपर उठकर स्टार्डम की ऊंचाइयों को छूने के सपने को साकार करने के लिए लाखों लोगों के चेहरे पर मुस्कान दिल में खुशियां भरने के लिए आदरणीय मिथुन दा को दादा साहेब के लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार का सम्मान पुरस्कार स्वीकारताना मिथुन ने त्याच्या आयुष्यात पहिला राष्ट्रीय पुरस्कार स्वीकारताना काय गमती घडल्या सांगितले पाहूयात ये नेशनल अवार्ड मिलने के बाद दिमाग तो खराब हो ही गया था मैं अपने आप को एल्पाचीनो सोचने लगा मैं मैं सोचा था मैं कुछ कमाल कर दिया तो मेरे सारे एटीट्यूड चेंज हो गए ना मैं प्रोड्यूसर के ऑफिस में जाके आगे ऐसे बैठता था कभी कभी यूज़ करता था प्रोड्यूसर मुझे दिखता था क्यों कर रहा है ये सब और उसको नहीं मालूम था कि मैं अल्पाचिनो की तरह एक्टिंग कर रहा हूं तो फिर थोड़ी देर के बाद मैं पूछता था, था क्या, आ, एक काम करना वो, फिल्म की स्टोरी मेरे घर में भेज देना फिर एक तीसरा प्रोड्यूसर को लगा ये कुछ जबरदस्त मारा एक लात मुझे बोलने निकल यहां से उस दिन से मैं हेल्पाचीनों से घाल्पाचीनो हो गया